हाय गाइस, दिस इज राम नारायण। पाटलिपुत्र एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग इंग्लिश के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में जानेंगे। बहुत सारे छात्रों को जो है इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन करने में बहुत परेशानी आती है, उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो तैयार कर दिया है। और आपको जो है देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो इंग्लिश के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे इंग्लिश के 3 पार्ट्स होते हैं। अच्छे से आपको इंग्लिश सीखने के लिए 3 प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इंग्लिश एक लैंग्वेज है। लैंग्वेज किसी भी लैंग्वेज को सही करने के लिए आपको सबसे पहले तो ग्रामर स्किल्स जो है बहुत बढ़िया करना पड़ेगा। उसके बाद ही जो आपका कोई भी लैंग्वेज अच्छे से सीख सकते हैं। तो इंग्लिश में भी उसी तरह से इंग्लिश सीखने के लिए सबसे पहले आपको ग्रामर स्किल्स सही करना पड़ेगा। तो देखिए इंग्लिश सीखने के लिए आपको 3 प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। सबसे पहले तो आपको जो है ग्रामर स्किल्स जो है आपको सही करना पड़ेगा। ग्रामर स्किल्स आपका सही हो गया, ठीक है। उसके बाद जो है बहुत सारा ग्रामर सीखने, ग्रामर के बहुत सारे रूल्स जानने के बाद आप बहुत सारा ट्रांसलेशन बनाइए। कुछ टॉपिक्स पे लिखना जो है स्टार्ट कीजिए, ठीक है। तो लिखते लिखते आपका जो है रिटन स्किल्स आपका सही हो जाएगा। जिस दिन आपका रिटन स्किल्स सही हो गया, मिरर के सामने आकर के किसी टॉपिक पे बोलना स्टार्ट कीजिए, जीडी ग्रुप डिस्कशन कीजिए। उसके बाद आपका जो है खुद ब खुद स्पोकन भी सही हो जाएगा। तो आइए देखते हैं यहाँ पे जो है इंग्लिश में सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट से हम लोग चलते हैं। तो इंग्लिश में जो है टोटल 5 वोवेल्स होते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो इंग्लिश में टोटल जो है इंग्लिश अल्फाबेट एक ही होता है। इंग्लिश अल्फाबेट में 26 जो है लेटर होते हैं। तो 26 लेटर में आप देखते हैं क्या क्या जो है यहाँ पे है। तो इंग्लिश में जो है सबसे पहले 5 तरह के वोवेल होते हैं, ए, ई, आई, ओ, यू, ठीक है। बाकी यहाँ पे आपको जो दिया हुआ है बी, सी, डी, एफ, जी, एच, जे, के, एल, एम, एन, पी, क्यू, आर, एस, टी, वी, एक्स, जेड, ये आपका जो है कॉन्सोनेंट हो गया। और नीचे जो है यहाँ पे 2 बच गया, इसको हम लोग सेमी वोवेल बोलते हैं। तो अब एक वर्ड है कि एक ऐसा वर्ड बताइए जिसमें 5 वोवेल आता। तो जैसा कि हमारे चैनल का नाम है पाटलिपुत्र एजुकेशन, तो एजुकेशन वर्ड में जो है देखिए 5 वोवेल आ जाता है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे E, D, U, C, A, T, I, O, N, इसमें A, E, I, O, U, ठीक है। तो एक ऐसा वर्ड है जिसमें आपको जो है 5 वोवेल आ जाता है। फिर देखिए कुछ वर्ड्स है यहाँ पे दिया हुआ है, कुछ रूल्स है। VC बराबर VCC, इसका मतलब क्या होता है, V4 हो गया आपका वोवेल, ठीक है, और C4 कॉन्सोनेंट्स, ठीक है। तो जब इस तरह से रहेगा तो आपका जो है वोवेल कॉन्सोनेंट। जैसे यहाँ पे देखिए आपका जो है ये आपका हो गया वोवेल और एन हो गया आपका कॉन्सोनेंट, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो है ये तुम्हारा आपका वोवेल है, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपका VC रहेगा तो आपका VCC हो जाएगा, यानी कि कॉन्सोनेंट डबल हो जाएगा। यहाँ पे देखिए C, ठीक है, एन कॉन्सोनेंट है। उसी तरह से यहाँ पे देखिए T, यहाँ पे U आपका जो है वोवेल हो गया और T आपका जो है कॉन्सोनेंट हो गया, ठीक है। तो उसी तरह से आपका यहाँ पे क्या हो गया देख लीजिए, ये आपका हो गया VCC, डबल T हो जाएगा। उसी तरह से स्विमिंग में है तो M यहाँ पे आपका I हो गया वोवेल, ठीक है, और M हो गया कॉन्सोनेंट, तो आपका यहाँ पे डबल M हो जाएगा, यानी कि कॉन्सोनेंट जो है आपका डबल हो जाता है। उसी तरह से बिग है तो यहाँ कॉन्सोनेंट आपका G है, G आपका जो है यहाँ डबल हो जाएगा। कट में देखिए कट से कटर, बिग से बिगर, कट में जो है आपका U जो है आपका वोवेल है, T आपका कॉन्सोनेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे T जो U आपका जो है वोवेल हो गया और डबल T हो जाएगा, यानी कॉन्सोनेंट, यानी कि VC बराबर VCC। तो एक चीज आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अब आइए, अब आपको जो है हम आपको प्रोनाउंसिएशन चैप्टर के बारे में पढ़ाते हैं। तो सबसे पहले प्रोनाउंसिएशन चैप्टर में आपको जो है हम A से लेकर Z तक का सारा रूल्स बताऊंगा। बहुत सारे छात्रों को जो है इंग्लिश तो बोल लेते हैं, लेकिन इंग्लिश बोलने से पहले आपको इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन आपको सही करना पड़ेगा। तो आइए देखते हैं यहाँ पे जो है प्रोनाउंसिएशन A से लेकर Z तक बहुत सारे आपको सारे का एक एक करके रूल्स बताते जाऊंगा। तो बोर्ड पे यहाँ पे देखिए आपका A के बारे में आज हम आपको बता रहे हैं, A का रूल्स बता रहे हैं। तो देखिए A क्या है, A जो है यहाँ पे दिया हुआ इट इज ए वोवेल। A क्या है, एक तरह का वोवेल है, ठीक है। जैसे अभी आपको यहाँ हम बताए थे AEIOU क्या है, वोवेल है। तो A यहाँ पे वोवेल है। दूसरा रूल्स देखिए, इट कम्स फॉर अ, यानी कि A का जो है साउंड अ की तरह बन करके आता है। जैसे यहाँ पे देखिए अमित, ठीक है, अमित में यहाँ देखिए अ है,
तो ए फॉर अ और MIT अमित। उसी तरह से देखिए यहाँ पे अमन, ए से MAN। उसी तरह से यहाँ पे अमर है AMAR, ए फॉर अ। तो ए का साउंड कभी कभी अ बन करके भी आता है। नीचे देखिए कुछ वर्ड्स है, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है AGREE अग्री, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अग्री, ठीक है। अग्री का मतलब होता है सहमत होना। उसके बाद है ALERT अलर्ट। उसके बाद देखिए AJAR अजार, अजार का मतलब अधगुला। तो ए का साउंड कभी कभी ए बन करके भी आता है। अब देखिए यहाँ पे नीचे तीसरा रूल्स क्या है, इट मीन्स एक, यानी ए का मतलब क्या होता है, ए का मतलब होता है एक, ठीक है। जैसे ए बॉय एक लड़का, ए गर्ल एक लड़की। रूल्स नंबर 4 क्या है, रूल्स नंबर 4 है इट मीन्स कोई, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है मैं कोई गायक नहीं हूँ, आई एम नॉट अ सिंगर, ठीक है। यानी कि यहाँ पे एक जो है ए का मतलब हो गया आपका क्या, कोई। उसी तरह से है मैं कोई बच्चा नहीं हूँ, आई एम नॉट अ किड, ठीक है। यानी यहाँ पे ए का साउंड, ए का मतलब जो है क्या होता है, एक भी होता है कोई भी होता है। अब आइए रूल्स नंबर जो है आपको 5 जो है यहाँ पे हम देखते हैं रूल्स 5 क्या है। तो रूल्स 5 ये है इट इज यूज विथ कॉन्सोनेंट, यानी ए का यूज जो है कहाँ किया जाता है, ए का यूज कॉन्सोनेंट के साथ किया जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए बॉय, बॉय का फर्स्ट लेटर जो है आपका बी क्या है, कॉन्सोनेंट है, ठीक है, इसलिए इसके साथ हम लोग ए लगाए। उसी तरह से टी टाइगर, टाइगर का टी जो है आपका फर्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट है, इसलिए ए लगा, ठीक है। बहुत बार जो है ये एक फैक्ट रूल्स नहीं है। सबसे पहले बहुत बार गलती भी हो जाता है, यहाँ पे आपको ए कहाँ लगाना है, एन कहाँ लगाना है। तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको प्रोनाउंसिएशन देखना पड़ेगा। हिंदी में आप देखे होंगे कि हिंदी में स्वर होता है और व्यंजन होता है। अ से लेकर औ तक अ आ ई ये आपका जो है क्या हो गया, स्वर हो गया, और क ख ग घ ये आपका कॉन्सोनेंट हो गया। तो अगर यहाँ पे देखिए, अगर हिंदी का अगर स्वर साउंड आता है, ठीक है, तो स्वर साउंड आएगा तो आप एन लगाइएगा। अगर आपका व्यंजन साउंड आएगा, स्वर का मतलब वोवेल और व्यंजन का मतलब कॉन्सोनेंट, तो ए लगाइए। जैसे यहाँ पे कुछ वर्ड्स है, जैसे यहाँ पे देखिए HONEST, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो है क्या करेंगे, यहाँ पे ए भर देंगे इस रूल्स को फॉलो करके। देखेंगे क्या कॉन्सोनेंट है, एच क्या यहाँ पे, एच तो कॉन्सोनेंट है, इसलिए यहाँ पे ए भर देंगे। लेकिन ये आपका क्या हो गया, ये आपका गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पे ए नहीं भराएगा, यहाँ पे हम लोग इसका क्या देखेंगे, प्रोनाउंसिएशन देखेंगे, ठीक है। तो इसका प्रोनाउंसिएशन क्या है, यहाँ पे एच जो है क्या है, तो हम आपको इंग्लिश में आपको जो है ए से लेकर जेड तक का सारा रूल्स बताएंगे। उसमें जो है सबका एक एक करके पूरे अल्फाबेट में ए टू जेड तक का जो है साइलेंट वर्ड भी हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए एच यहाँ पे क्या है, साइलेंट है, ठीक है। साइलेंट का रूल्स भी हम आपको बता देंगे। तो यहाँ पे पहले देख लीजिए, यहाँ साइलेंट है यानी इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, इसका प्रोनाउंसिएशन होगा ऑनेस्ट। तो ऑ क्या है आपका जो है ये स्वर है, इसलिए इसके आगे ए नहीं लगेगा, क्या लगेगा, एन लगेगा, ठीक है। तो ए कहाँ लगाना है, एन कहाँ लगाने हैं, इसके लिए सबसे पहले आपको जो है एक फैक्ट रूल्स जानना है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको प्रोनाउंसिएशन आपको देखना पड़ेगा क्या है। अगर स्वर का अगर साउंड आता है तो एन लगाइएगा, अगर व्यंजन का साउंड आता है तो ए लगाएंगे। अब देखिए रूल नंबर 6 क्या है, इफ देयर इज वोवेल ए बिकम्स एन, ठीक है। अगर वोवेल्स आता है तो आपका जो है वहां पे एन यूज होता है। जैसे यहाँ पे देखिए ऑक्स में जो है आपका यहाँ पे ये वोवेल है, इसलिए यहाँ पे एन लगाए। एनिमल में ए क्या है, वोवेल है, इसलिए यहाँ पे हम लोग एन लगाए, ठीक है। तो अब आइए रूल नंबर 7 क्या है। रूल नंबर 7 क्या बोल रहा है, इट इज यूज विथ काउंटेबल नाउन। काउंटेबल नाउन क्या होता है, काउंटेबल नाउन दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है काउंटेबल नाउन, एक होते हैं अनकाउंटेबल नाउन। काउंटेबल नाउन जिसको हम लोग गिन सकते हैं और अनकाउंटेबल नाउन जिसको हम लोग नहीं गिन सकते हैं। तो जो ए का यूज जो है कहाँ होता है, काउंटेबल, ए और एन दोनों का यूज जो है काउंटेबल नाउन के साथ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैन जो है, जिस काउंटेबल नाउन का मतलब जिसको हम लोग गिन सकते हैं, ठीक है। तो यानी मैन को जो है गिना जा सकता है, तो मैन को गिना जा सकता है, इसलिए इसके साथ ए लग सकता है, ये सही है। यहाँ पे देखिए मिल्क
मिल्क को नहीं गिन सकते हैं। जैसे हम मैन को गिन सकते हैं, एक आदमी, दो आदमी, तीन आदमी। मिल्क को कभी नहीं गिना जा सकता, ऐसे कभी भी नहीं बोला जा सकता है, एक दूध, दो दूध। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका गलत है, मिल्क को हम लोग नहीं गिन सकते। उसी तरह से मिल्क क्या है, आपका अनकाउंटेबल नाउन है, इसलिए इसके साथ ए नहीं लगेगा, ना ही एन लगेगा। ठीक है, उसके बाद देखिए राइस को भी हम लोग नहीं गिन सकते हैं, राइस भी क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, इसलिए इसके साथ ए नहीं लगेगा। ठीक है, गोल्ड को भी नहीं गिन सकते हैं, ये भी क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है। ठीक है, अब आइए नीचे रूल्स नंबर 8 क्या है। रूल्स क्या बोल रहा है, इट मेक्स आ, कभी कभी ए का साउंड जो है आ बन करके भी आता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए रा जा। ठीक है, तो यहाँ पे रा आ की मात्रा आ रहा, यानी कि आर ए का मतलब ए का साउंड जो है आ के लिए आया है, तो रा जा, राजा। ठीक है, उसी तरह से है काजल, काजल, के ए का जल। ठीक है, उसकी उसी तरह से है पा, इसमें भी आ की मात्रा है, पा, पी डबल ए पा। उसी तरह से है राज, आर डबल ए जेड, राज। ठीक है, राज। अब यहाँ कुछ वर्ड्स है, ये तो आपका नेम हो गया, कुछ वर्ड्स है। जैसे यहाँ पे आर क्या है, आर आपका जो है एक प्रकार का हेल्पिंग वर्ब है। ठीक है, तो आर का मतलब होता है या हो, ये एक प्रकार का हेल्पिंग वर्ब्स। ठीक है, आपको हम बताएंगे आगे, आप पढ़िए, पूरा रूल्स आपको बताएंगे, हेल्पिंग वर्ब्स पढ़ाएंगे। 24 टोटल हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं, उसमें आपको हम बताएंगे। आफ्टर, आर AFTER, आफ्टर। ठीक है, आफ्टर मतलब बाद में। FAR, फार, यानी यहाँ पे ए का साउंड जो है आ बन करके आया है। कभी कभी ए का साउंड जो है ए अ बन के आता है, ए अ। जैसे यहाँ पे देखिए RARE, रेयर, रेयर मतलब दुर्लभ। उसी तरह से है DARE, डेयर मतलब हिम्मत करना। उसी तरह से है SHARE, से अर। ठीक है, तो यहाँ पे तो देखिए सबसे पहले हम लोग प्रोनाउंसिएशन चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो बहुत सारे छात्र जो है इसको गलत जो है प्रोनाउंसिएट करते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, बहुत सारे छात्र इसको प्रोनाउंसिएशन जो है इसको पढ़ते हैं, जो कि गलत है। इसका सही जो है इसको ऐसे पढ़ेंगे, प्रोनाउंसिएशन। ठीक है, अब आइए आगे हम लोग देखते हैं रूल नंबर 10। रूल नंबर 10 में क्या है, ए कभी कभी ए साउंड बन के भी आता है, इट मेक्स ए साउंड बन करके भी कभी कभी ए आता है। जैसे MAN, मैन, आई की मात्रा लगा हुआ इसमें। FAN, फैन। ASH, एस, GAS, गैस। ठीक है, तो यहाँ पे ए का साउंड जो है आई की तरह बन करके आ रहा है। यहाँ पे देखिए फिर AT, एट, AN, ANCHOR, एंकर, MAP, मैप। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक वर्ड है, इसको हम लोग बहुत तरीके से बोल सकते हैं। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, ऐसे तो जनरली हम लोग इसको जो है पढ़ते हैं जापान, लेकिन इसको हम लोग और भी तरीके से बोल सकते हैं। इसको हम लोग इसको जापान भी पढ़ सकते हैं, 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 जापान भी पढ़ सकते हैं और जापान भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो अब आइए नीचे जो है कुछ वर्ड्स है। अगर किसी वर्ड्स में AI और AY रहेगा तो भी जो है ए का साउंड जो है यहाँ पे आई बन करके आएगा। जैसे यहाँ पे देखिए ए रहा तो NAME, नेम, SHAME, सेम, GAME, गेम, FAME, फेम। ठीक है, उसी तरह से देखिए अगर AI रहेगा अगर वर्ड में तो भी आई का साउंड आएगा, RAIN, रेन, TRAIN, ट्रेन। ठीक है, तो अगर AI अगर रहा किसी वर्ड में तो भी आई का साउंड आएगा, PAIN, पेन। ठीक है,
अगर ए वाई अगर किसी वर्ड में रहा तो भी आई का साउंड आएगा। जैसे यहाँ पे डी ए वाई, डे, ए का साउंड आ रहा है। एस ए वाई, से, ए का साउंड आ रहा है। पी ए वाई, पे, ए का साउंड आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे कभी कभी जो है ये अगर किसी वर्ड में ए रहा, ए आई रहा और ए वाई रहा तो उसका साउंड जो है ए बन के आएगा। उसके बाद देखिए ए का कभी कभी साउंड जो है ओ बन करके भी आता है अगर किसी वर्ड में ए या ए डब्ल्यू रहेगा तो। जैसे यहाँ पे देखिए टी ए डबल एल, ए है, ठीक है। टॉल, सी ए डबल एल, कॉल, बी ए डबल एल, बॉल, ठीक है। अगर ए रहा तो ओ की साउंड आएगा। फिर देखिए यहाँ पे ए डब्ल्यू अगर रहा किसी वर्ड में तो भी ओ का साउंड आएगा। जैसे यहाँ पे ए डब्ल्यू ई एस ओ एम, ओ सम, क्या पढ़ेंगे इसको, ओ सम। उसी तरह से है ए डब्ल्यू ई एफ यू एल, ओ फल, ऑफल का मतलब बहुत बेकार, औसम का मतलब बहुत बढ़िया। उसी तरह से ए डब्ल्यू है ए डब्ल्यू के डब्ल्यू ए आर डी, ऑक वर्ड, ऑक वर्ड, ठीक है। ऑकवर्ड मतलब अटपटा। तो अगर किसी वर्ड में ए रहा, ए डब्ल्यू रहा तो भी उसका साउंड जो है ओ बन करके आएगा। लास्ट रूल से ए का, ए एक प्रकार का क्या है, इट इज ए प्रीपोजिशन। ए प्रीपोजिशन है। प्रीपोजिशन का मतलब क्या होता है, तो प्रीपोजिशन का मतलब होता है, प्री का मतलब पहले, पोजिशन मतलब स्थान, यानी जो नाउन और प्रोनाउन के पहले आता हो, ठीक है। तो कभी कभी जो है ए का यूज जो है प्रीपोजिशन के साथ भी होता है। यहाँ पे देखिए आई गो देयर वंस अ वीक, मैं वहां सप्ताह में एक बार जाता हूँ। तो यहाँ देखिए वीक क्या है, नाउन है, तो नाउन के पहले यहाँ पे क्या आया है, प्रीपोजिशन आया है, तो यानी एक प्रकार का प्रीपोजिशन है। तो इसके आगे हम आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में बी का रूल्स जो है आपको बताऊंगा, ठीक है। तो और भी आपको जो है अच्छे से इंग्लिश सीखने के लिए पूरे ए से लेकर के जेड तक का एक एक वीडियो में डालूंगा। तो उसके लिए अगर अच्छे से आपको एक एक चीज का जो बढ़िया से प्रोनाउंसिएशन सीखना है तो आप हमारी हर वीडियो को देखिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।